ये यमी चॉकलेटी ब्राउनी खाकर आप कहेंगे दिल मांगे मोर। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ दीपाली एंड वेलकम टू दिल मांगे मोर रेसिपीज। आज मैं आपके साथ टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ एक नो ओवन ब्राउनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए प्रिपरेशन से बेकिंग और बेकिंग से गार्निशिंग तक का सफ़र साथ में तय करते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और बेल आइकन को क्लिक करिए। थैंक यू। ये नो ओवन रेसिपी है, इसलिए जिस तरह हम ओवन को प्रीहीट करते हैं उसी तरह हम यहाँ पर नमक लेंगे और ये 1 कप नमक है जिसको कढ़ाई में डालकर हम मीडियम फ्लेम में अच्छे से 10 मिनट से 15 मिनट तक गरम करेंगे। ये नमक थोड़ा ब्राउन हो गया है क्योंकि ये काफ़ी बार यूज़ किया हुआ है। हम लोग यहाँ पर 2 ब्राउनी मग केक बनाएंगे। रेसिपी को 2 स्टेप्स में डिवाइड किया है, तो चलिए नोट करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। ये 50 ग्राम्स की डेयरी मिल्क चॉकलेट है। हमने रेसिपी में 40 ग्राम्स यूज़ किया है। आप चाहे तो डार्क चॉकलेट या कोई दूसरी चॉकलेट भी ले सकते हैं। 4 टेबलस्पून मैदा लिया है। 25 ग्राम्स बटर है, ये सॉल्टेड बटर है, आप चाहे तो प्लेन बटर भी यूज़ कर सकते हैं। 2 पिंच बेकिंग सोडा, 4 टेबलस्पून मिल्क, 4 टेबलस्पून कैस्टर शुगर या फिर पिसी हुई चीनी, 2 टीस्पून दही, 2 टेबलस्पून प्लेन कोको पाउडर, 4 पिंचेस बेकिंग पाउडर, 1/4 टीस्पून वनीला एसेंस। बेकिंग में करेक्ट मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए हम ये मेजरिंग स्पून्स का यूज़ करेंगे। मेल्ट करने के लिए हम डबल बॉयलर मेथड का यूज़ करेंगे। एक बोल को हम 1/4 पानी से भरेंगे और उस पर एक प्याला रखेंगे। ये चॉकलेट उसमें डालेंगे। 4 क्यूब्स एक मग के लिए और 4 क्यूब्स दूसरे मग के लिए, आप चाहे तो ग्रेट भी कर सकते हैं। और ये बटर लिया है हमने 25 ग्राम्स। लो फ्लेम में चॉकलेट मेल्ट होने तक हम इसको पकाएंगे। हमें ध्यान रखना है कि पानी हमारा कांच के बोल को टच नहीं करना चाहिए। स्टील के बोल में भी चॉकलेट मेल्ट कर सकते हैं। अगर बच्चे बना रहे हैं तो इसमें वो बड़ों की हेल्प ले सकते हैं। इसके बाद में रेसिपी तो इतनी इजी है कि वो अपने से ही पूरी रेसिपी बना सकते हैं। एक बार चॉकलेट मेल्ट हो जाने के बाद आप इसको मग में पोर करके बाकी की रेसिपी आप वहाँ से भी कंटिन्यू कर सकते हैं। फ्लेम ऑफ करके हम 4 टेबलस्पून लेवल करके शुगर इसमें डालेंगे। ये ग्रैन्युलेटेड शुगर को हम लोगों ने पीस लिया है। वनीला एसेंस ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिक्स कर देंगे। स्ट्रेन करना, छानना ज़रूरी है। लेवल करके 4 टेबलस्पून मैदा डालेंगे। ये बेकिंग पाउडर डालेंगे, बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। अब सब छान लेंगे। 2 टेबलस्पून लेवल्ड कोको पाउडर भी लेकर हम छान लेंगे। ये एक साथ भी हम छान सकते हैं मैदे के साथ में। अब इसको हम मिक्स करेंगे। ये देखिए बैटर हमारा हार्ड है, इसलिए हम इसमें दूध डालेंगे। शुरू में हम खाली 2 टेबलस्पून ही दूध डाल रहे हैं क्योंकि ताकि इसमें कोई लम्प फॉर्म नहीं हो। और ये देखिए, और धीरे धीरे करके हम इसमें और दूध ऐड करेंगे। ऐसी कंसिस्टेंसी है 3 टेबलस्पून दूध यूज़ करने के बाद में। और इसको हमें जेंटली ही चलाना है। बेकिंग पाउडर हम लोगों ने यूज़ किया है जो मिल्क या वाटर से कांटेक्ट आने पर जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होता है पर वो ट्रैप हो जाता है। अगर हम बहुत इसको ब्रिस्कली या फास्ट इसको हम चलाएंगे तो ये कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो रिलीज़ हो जाएगा और हमारा जो केक है वो फ्लफ़ी नहीं होगा। ये दही हमने लिया है, इसको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। 2 टीस्पून हम दही डालेंगे। दही से 2 काम होगा। एक तो ये केक मॉइस्ट बनेगा, दूसरा जो बेकिंग सोडा हम लोग डाले हैं उसके साथ मिलकर ये केक को फ्लफ़ी और स्पंजी बनाएगा। ये हमारा बैटर रेडी है। पोरिंग कंसिस्टेंसी है। 4-5 बार लिक करना तो बनता ही है। ये स्मूथ बैटर को हम इक्वल अमाउंट में मग में पोर कर लेंगे। और ये देखिए हमारा ब्राउनी अब बेक होने के लिए रेडी है। कढ़ाई हमारी बहुत गर्म है। आप या तो इस पर स्टैंड रखकर या फिर डायरेक्टली प्लेट में रखकर मग को आप इसमें रख सकते हैं। धीरे से, ध्यान से, सावधानी से रखें और इसको कवर कर दें। आपकी कढ़ाई पर जो परफेक्ट ढक्कन या फिर बर्तन फिट हो उससे आप कढ़ाई को ढक दें। लो मीडियम फ्लेम पर 15 मिनट हमें इसको बेक करना है।
ब्राउनी का साइज तो डबल हो गया है। चलिए चेक करते हैं ब्राउनी हमारा ठीक बना है कि नहीं। ये टूथपिक से हम लोग चेक करते हैं। ये देखिए, हाँ ये क्लीन टूथपिक निकली है, यानी कि हम लोग का ब्राउनी रेडी है। इतनी टेस्टी ब्राउनी के लिए गार्निशिंग तो बनती है। कुछ चॉकलेट चिप्स हैं, आइसक्रीम है और ये चॉकलेट सिरप है। आप चाहें तो वॉलनट्स भी ले सकते हैं, स्प्रिंकलर्स भी ले सकते हैं। तो पहले चॉकलेट चिप्स डालते हैं और उसके बाद में ये वनीला आइसक्रीम, थोड़े से और चॉकलेट चिप्स, और ये हमारी आएगी अब चॉकलेट सॉस। ये हॉट ब्राउनी और कोल्ड आइसक्रीम का कॉम्बिनेशन बहुत ही अमेजिंग है। दूसरी ब्राउनी पे हम शुगर स्प्रिंकल करेंगे। देखने में तो दोनों ही बहुत अच्छी लग रही हैं। अब थोड़ा इसको स्पून से निकाल कर देखते हैं ये ब्राउनी को। ये देखिए कैसे अंदर से बनी है, बहुत ही परफेक्टली बेक हुई है, एकदम मॉइस्ट, सॉफ्ट एंड डिलिशियस। तो प्लीज़ वेट मत करिए, जल्दी से इसे बनाइए और कमेंट बॉक्स में शेयर करिए आपको ये रेसिपी कैसी लगी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।